कड़वा सच बताऊं, अगर तुम मर गए, रिश्तेदार सबसे पहले यही पूछेंगे, कितना टाइम हुआ? क्योंकि उन्हें तुम्हारी मौत से ज्यादा तुम्हें दफनाने की फिक्र होगी। दोस्त कुछ दिन स्टोरी लगाएंगे, फिर कुछ दिन बाद नई महफिलों में हंसते हुए तुम्हें भुला देंगे। जिसे तुम दिल से चाहते थे, वो धीरे धीरे किसी और को चाहने लगेगा। घर वाले सबसे ज्यादा तड़पेंगे, लेकिन दुनिया के सामने मजबूरी में मुस्कुराना सीख जाएंगे। सच यही है कि ये दुनिया किसी के बिना नहीं रुकती। इसलिए अपने लिए जियो, अपनी खुशी के लिए लड़ो, क्योंकि आखिर में तुम्हारी कब्र पर रोने वाले भी आगे बढ़ जाएंगे।